أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها محترم حضرات بزرگو نوجوان بھائیو اور خواتین اسلام کرونا کے سبق اس عنوان کے تحت جو سیریز چلی تھی اس سیریز کا آخری حلقہ لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں ہم نے گزشتہ درس تک اس کرونا اور لاک ڈاؤن کی صورتحال سے ملنے والے 32 سبق تقریباً آپ کے سامنے رکھے آپ نے سنے آج مزید 8 سبق آپ کے سامنے میں رکھنے جا رہا ہوں جو کل ملا کر 40 سبق بن جاتے ہیں حقیقت یہ ہے کہ آدمی اگر عبرت حاصل کرنا چاہے ہر قدم انسان کے لیے کوئی نہ کوئی سبق سامنے آتا ہے زندگی کا ہر معاملہ انسان کو کچھ نہ کچھ سکھا کر جاتا ہے اور انسان کی ہر صبح و شام اگلی زندگی کے لیے کوئی نہ کوئی عبرت کی بات اپنے پیچھے چھوڑ کر جاتی ہے لیکن ہم نے یہاں صرف مناسب یہ سمجھا کہ کچھ مسائل اور کچھ اسباق کا خاص طور پر تذکرہ کریں جن کا احساس ان ایام میں اس بیماری کے بعد لاک ڈاؤن کی صورتحال میں ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو ہوا ہے 32 اسباق کے بعد آج جو 8 سبق آپ کے سامنے ذکر کرنے جا رہا ہوں ان میں سے سب سے پہلا سبق یہ ہے کہ اس کرونا کی بیماری نے اس کرونا کی صورتحال نے ہمارے سامنے ایک اعتراض کا جواب گویا رکھ دیا وہ اعتراض یہ تھا کہ لوگ اکثر یہ کہتے تھے کہ کیا علماء کبھی متفق نہیں ہو سکتے یہ امت کے اندر مسائل میں جو اختلاف ہے آپ اور میں یہ بات جانتے ہیں کہ اختلاف کی ایک نوعیت تو وہ ہے جو بدعت اور سنت کا ہے شرک اور کفر کا ہے یہ معاملات قرآن و سنت کے اندر بہت واضح ہیں اس میں اختلاف خواہش پرستی پر ہے انسانوں کی اپنی اپنی عصبیتوں پر ہے انسانوں کی اپنی طے کردہ بنیادیں ہیں جن کی وجہ سے یہ اختلاف ہو رہا ہے لیکن فقہی مسائل کے اندر فقہی مسائل میں اسلام کے تفصیلی تشریعی احکام میں اہل علم کے درمیان جو اختلاف رائے ہوتا ہے جو مسائل اجتہادی ہیں ان میں اجتہاد کرتے ہوئے علماء کی رائے ایک سے زائد رائے سامنے آتی ہے تو بہت سارے لوگ اکثر اس پر تعجب کرتے ہیں اکثر تعجب کرتے ہیں کہ بھائی آخر ایسا کیوں ہے کیوں یہ علماء اختلاف کرتے ہیں اور اکثر و بیشتر تو اتنی جرأت بھی کر لے جاتے ہیں آگے بڑھ کر
ऐसे अहले इल्म की नीयतों पर भी हमला करने लगते हैं कि इसी इख्तिलाफ की वजह से ये जिंदा हैं, ये इख्तिलाफ न करें तो इनकी पहचान ना रहे, इनकी शनाख्त बाकी ना रहे, वगैरह वगैरह कितनी सारी बातें कही जाती हैं। मैं ये बात आपके सामने रखना चाहता हूं, जो बातें ख्वाहिशात पर मबनी हैं, जो बातें बिदात से मुताल्लिक हैं, शिरकियात से मुताल्लिक हैं, कुफ्र ईमान के मसाइल, ये तो अल्लाह का फजलो करम है, वाजे हैं। लेकिन जो मसाइल फिकही नौईयत के इज्तिहादी मसाइल होते हैं, उनमें इख्तिलाफ का बाया पाया जाना एक तबीई अमर है। अभी इस कोरोना की सूरत हाल ने हमारे और आपके सामने इस मसले को एक सच्चाई, एक वाकये के तौर पर साबित कर दिया है। हमने ये देखा कि एक बीमारी वजूद में आई कोरोना के नाम से, हालांकि न कोरोना नया है, न कोरोना के नाम का वायरस इस दुनिया के अंदर पहली बार आया है। हां, यह जरूर हुआ कि कोविड-19 यानी कोरोना वायरस की वो किस्म जो 2019 के अंदर इस दुनिया ने देखी, वो एक नई किस्म थी, एक नई शक्ल थी। वो वायरस जो पहले से वायरस की अलग अलग शक्लें थी, उसी के कबीले, उसी के खानदान से निकला हुआ, जुड़ा हुआ लगता था, लेकिन अपने असरात और अपनी हकीकत के अंदर वो कदरे मुख्तलिफ था। इसी का नतीजा है, आपने देखा इस वायरस और इससे जुड़ी बीमारी और बीमारी के इलाज से मुताल्लिक जो अतिब्बा हैं, डॉक्टर हैं, मेडिकल फील्ड के माहिरीन हैं, जो तिब के माहिर हैं, इन लोगों के दरमियान इख्तिलाफ राय कितना हुआ। कितने ऐसे माहिरीन हैं जो मेडिकल की दुनिया में अपनी अलग शनाख्त रखते हैं। आपने कितनी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, कितनी ऐसी आपने इंटरनेट पे वजाहतें देखी जो ये कह रहे हैं कि इस बीमारी की कोई हकीकत नहीं, ये सरासर दवा साज कंपनियों की तरफ से रचाई गई या रची गई साजिश है, या बसा औकात बाज लोगों से जोड़ करके फुला और फुलां की तरतीब दी गई एक साजिश है। वो आज तक इनकारी हैं कि कोरोना के नाम पर कोई बीमारी भी है। वहीं आपने ये भी देखा, इस बीमारी को लेकर बहुत सारे लोगों ने तस्लीम किया कि हां यह बीमारी है, यह हकीकत है, ऐसा नहीं कि यह झूठ है, इसकी हकीकत है। अलबत्ता इसके जो असरात और नताइज के सिलसिले में दावा किया जा रहा है वो हकीकत से बईद हैं। ये मामूली किस्म का वायरस है, हल्के फुल्के घरेलू किस्म के इलाज में इसकी शिफा मुमकिन है, ये कहने वाले मुआलिजीन, अतिब्बा और डॉक्टर भी हमारे और आपके सामने आए। और वहीं दुनिया की एक बड़ी तादाद, डॉक्टरों की एक बड़ी तादाद, जिसमें WHO भी, जो बैनुल अक्वामी इदारे सेहत है, उसने भी और उनसे जुड़े दीगर बहुत सारे लोगों ने और खास तौर पे हुकूमतों ने इस चीज को ये खतरे के तौर पे माना और इसको कहा कि इससे पहले दुनिया के सामने ऐसा वायरस या इस जैसी सूरत हाल को पैदा करने वाला वायरस नहीं आया। इससे खतरनाक वायरस जरूर आए, लेकिन ये अपनी खसूसियात और फैलने की जो ताकत है, इस एतबार से इससे पहले इस जैसा वायरस नहीं आया, ये लोगों ने माना भी। और हम और आप भी जानते हैं कि हम में से बहुत सारे लोगों ने यह सूरत हाल देखी कि अचानक हमारे अतराफो अकनाफ, बस्ती मोहल्ले में, अपने रिश्तेदारों में, जानकार लोगों में, वाकिफ कार अहबाब में, अपने पड़ोसियों में, क्या मुस्लिम क्या गैर मुस्लिम, क्या बूढ़े क्या जवान, अचानक ऐसे अमवात होने लगी जैसे सूखे पत्ते, सूखे दरख्त के पत्ते टूट कर गिरने लगते हैं। इस पूरी सूरत हाल को हमने देखा, हर कोई अपनी बात रख रहा था और अपनी बात की ताईद में कुछ ना कुछ शवाहिद और दलाइल रख रहा था। लोग इस कैफियत से गुजरे, लेकिन लोगों ने यहां क्यों कभी यह सवाल नहीं उठाया कि ये डॉक्टर मुत्तफिक क्यों नहीं हो जाते, ये डॉक्टर आपस में एक क्यों नहीं हो जाते, यहां डॉक्टरों की नीयत पर उस किस्म के हमले नहीं किए गए कि इख्तिलाफ करने वाले शोहरत के लिए इख्तिलाफ कर रहे हैं। हां, आलमी इदारे सेहत पर या दवा साज कंपनियों की नीयत पर हमला हुआ वो बात नहीं, लेकिन फी नफसी इख्तिलाफ को, डॉक्टरों के इख्तिलाफ को लोगों ने हमेशा मुस्तहसन नजर से देखा। लोगों ने पसंद किया कि इसकी वजह से तहकीक और होती है, मसाइल और निखर कर आते हैं, मसाइल और खुल कर आते हैं, हर एक पक्ष या हर एक पहलू या हर एक राय की ताईद में बहुत सारी बातें दलाइल की शक्ल में आ रही हैं। पढ़ने वालों ने इनको भी पढ़ा, उनको भी पढ़ा, इनके दलाइल हवालों को भी देखा, उनके शवाहिद और दावों को भी देखा, और लोगों ने एक सही राय कायम करने की कोशिश की।
लेकिन कभी किसी ने इन डॉक्टरों के इख्तलाफ को मजाक का सा मौजू नहीं बनाया, एतराज का मौजू नहीं बनाया, उनकी नीयतों पर हमले नहीं किए, उनके सिलसिले में नहीं कहा कि ये इख्तलाफ के जरिए ही जिंदा रहते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे ही जो मसाइल इज्तिहादी, वो नहीं जिसमें इज्तिहाद की गुंजाइश नहीं, जहां इज्तिहाद की गुंजाइश ना हो, दीन के वो मसाइल जो सवाबित है, जो बदलते नहीं हैं, एक हालत पे कायम रहने वाले, उनमें कोई इख्तिलाफ करे तो बात हो सकती है और होनी भी चाहिए, लेकिन जो मसाइल इज्तिहाद के काबिल हैं, इन मसाइल में अहले इल्म के इख्तिलाफ को भी समझना बहुत सारे लोगों के लिए शायद अब मुमकिन होगा। जिस तरह एक बीमारी और बीमारी से पैदा होने वाले असरात और बीमारी से जुड़े मसाइल और अहकाम को लेकर लोगों के दरमियान एक बात ये समझ में आई कि अतिब्बा में खुद इख्तिलाफ राय हुआ है और हर कोई अपने हिसाब सवाबदीद के मुताबिक अपनी बात रख रहा है। जब ये तिब की दुनिया में हो सकता है कि हर कोई रिसर्च कर रहा है, तो इज्तिहाद के जो मसाइल हैं, इज्तिहादी जो मसाइल हैं, वहां अगर अहले इल्म के दरमियान दो या तीन राय आती हैं, तो उन उस इख्तिलाफ को या उस इज्तिहादी नुक्ता नजर को उनकी बदनीयती पे महमूल करना, उस पर एतराज करना, बल्कि लिबरल जो तबका होता है, लिबरल सोच का जो हामिल जो तबका होता है, और इनमें से बाद दीन बेजार किस्म के, वो तो इसी को बुनियाद बना लेते हैं पूरे के पूरे दीन को निशाना बनाने के लिए। लोग कहते हैं मौलवी के दीन में बड़े इख्तिलाफ हैं, नहीं ऐसा नहीं है। आपको ये समझना चाहिए कि इस पैंडमिक की सूरत हाल ने इस हकीकत को बहुत तक हद तक समझाया है। अगर आप समझदार हैं, मामले को समझते हैं, तो फिर आपकी समझ में ये बात आनी चाहिए कि डॉक्टरों के इस इख्तिलाफ ने यह समझाया है कि उलमा के दरमियान इख्तिलाफ क्यों और कैसे होता है। हालांकि असबाब यहां जुदा वहां जुदा होंगे, लेकिन इख्तिलाफ होने की बहुत सारी बातें दोनों जगह कदर मुश्तरक की हैसियत रखते हैं। और अगर आप यहां के इख्तिलाफ को समझ रहे हैं, तो फिर वहां के इख्तिलाफ को भी समझिए। हां, जिस तरह इलाज मुआलजे के सिलसिले में या एहतियात के सिलसिले में, करने न करने के सिलसिले में, आपने जिस बात को ज्यादा सही समझा उसको आपने अपनाया है, किताब सुन्नत के दलाइल की रोशनी में जो बात सबसे ज्यादा सही नजर आती है यहां कबूल कीजिए, लेकिन इज्तिहादी मसाइल में होने वाले इख्तिलाफ को बुनियाद बनाकर उलमा पर तंज करना और यह कहना कि यह उलमा कभी मुत्तफिक नहीं हो सकते, कम अज कम इस सूरत हाल को देखने के बाद लोगों को ऐसे तबसरे करने से बाज आ जाना चाहिए। कम अज कम लोगों को समझना चाहिए ये उनकी हिर्स है। आज जो पैंडमिक की सूरत हाल इंसान की इंसानियत के सामने आई, तो सबने इंसानियत की खिदमत के जज्बे में आगे बढ़कर अपनी अपनी राय दी तिब्बी नाहिए से। वही जज्बा इन अहले इल्म को भी आगे बढ़ाता है कि किताबो सुन्नत की तालीमात की रोशनी में हकीकत से करीब तर बात क्या है वो लोगों के सामने पेश कर सकें। हाजी ने गिरामी, कोरोना के असबाक में से यह 33वां सबक था और आज के हमारे अपने दर्स में पहला सबक था जो हम और आपको मिलता है कि डॉक्टरों के इख्तिलाफ ने समझाया कि उलमा क्यों मुत्तफिक नहीं हो पाते, या डॉक्टरों के इख्तिलाफ ने समझाया कि यह तंज करना कि उलमा कभी मुत्तफिक नहीं होते दरअसल अपनी कम इल्मी और ना समझी की दलील है। वरना ऐसा कोई मसला नहीं कि आप बहुत बड़ा तीर मार ले जा रहे हैं अगर आप उलमा पे तबसरे कर रहे हैं। एक बात ये आपके सामने जरूरी थी। कोरोना के असबाक में दूसरा जो सबक आज के दर्स में आपके सामने रखना है और 34वां सबक अब तक के सिलसिले में जो जिसका नंबर 34वां आता है, 34वां सबक है वो ये कि अकल परस्तों को, जो लोग हर चीज को अपनी अकल के पैमाने पे तोलना चाहते हैं, इस सूरत हाल से बहुत बड़ा सबक लेना चाहिए। आज आप सोचें, जब तक दुनिया में यह हुआ नहीं था, यह पैंडेमिक की सूरत हाल पैदा नहीं हुई थी, अगर दुनिया वालों के सामने कहा जाता कि अचानक अचानक सारी दुनिया ठहर जाएगी, लोग सफर करना बंद कर देंगे, लोग घरों में कैद कर दिए जाएंगे, इंसान आबादियों में रहकर भी वो अंदर रहेंगे, जंगली जानवर उनकी आबादियों में आ जाएंगे, घूमते फिरेंगे, ये सब बातें की जाती, तो लोगों के अक्ल में आने वाली बात नहीं थी वो। जब तक पैंडेमिक की सूरत हाल पैदा नहीं हुई, दुनिया का कोई इंसान उसे मानने के लिए तैयार नहीं होता।
आप पारी सारी दुनिया की बात कर रहे हैं, कोई मुल्क तो दूर की बात, एक शहर के बारे में भी अगर दावा किया जाता कि यह शहर पूरा का पूरा बैठ जाएगा, ठप पड़ जाएगा, इंसानी जिंदगी की हलचल रुक सी जाएगी, इंसानी अकल उसको मानने के लिए तैयार नहीं होती थी। लेकिन जब आपके सामने ये सूरत हाल आई, और मैं ये भी कहूं, अगर ये भी कहा जाता लोगों के सामने कि भाई अचानक ऐसा होने वाला है कि एक वायरस फैलेगा जिस पर सारी दुनिया के चलने फिरने का मामला रुक जाएगा, तो लोग कहते ये सब जो है फिक्शन में, ये सब जो है कहानियों में होता है, ये सब जो है फैक्ट्स में नहीं होता, ये सब जो है फिक्शन होता है, कहानियों में होता है या फिल्मी दुनिया में होता है, ये लोग कहा करते, लोग हवाले देते कि ये फिल्में इस किस्म की बना करती हैं, वरना हकीकत में तो कभी ऐसा होने वाला नहीं है। इंसानी अकल का ये मामला है, याद रखें आप कि इंसानी अकल भी उतनी ही दूर तक दौड़ पाती है जहां तक उसकी वसअतें हैं, जहां तक उसकी ताकत और इस्तेदाद है। इंसान की नजर है, उसकी एक हद है, वहां तक देख सकती है। इंसान की समात है, एक हद है, वहां तक देख सकती है। अक्ल और खिरत का मामला यह है कि इसकी पहुंच इनसे ज्यादा है, यकीनन है, लेकिन कहीं ना कहीं जाकर उसकी भी हद है। आपने यह देखा कि जब यह पैंडेमिक की सूरत हाल पैदा हुई और लोगों को वो मनाजिर दिखाई दिए कि लोगों को अगर पहले कहा जाता तो यकीन ना करते, लेकिन आज दुनिया एक सच्चाई के तौर पर, एक हकीकत के तौर पे इन बातों को मानने पे मजबूर है। अक्ल हैरान है लोगों की, वो जो चीज जो अकलन मुहाल और नामुमकिन समझी जाती थी वो हो चुकी है, वो वाकिया है, एक सच है। तब इसका मतलब ये हुआ कि जो चीज सही हवालों और सही शवाहिद के साथ मिले, किताब सुन्नत की हर वो बात जो सही शवाहिद के साथ, सही सनद के साथ मिले, तुम्हारी मेरी अकल में ना आए तो उसका इनकार करने वाली बात फिर अहमकाना होगी कि नहीं होगी, आप बताएं। इस सूरत हाल ने हमें बताया कि अकलन बहुत सारी चीजों को जिन इंसान मुहाल और नामुमकिन समझता था वो मुमकिन भी हो गई, बल्कि वाकिया हो गई। तो फिर कुरान और सुन्नत की बयान करदा सच्चाइयां, क्या ये सच्चाइयां नहीं? क्या कुरान और सुन्नत की बयान करदा सच्चाइयां सच्चाइयां नहीं? सिर्फ आपकी मेरी अक्ल उसकी हकीकत को नहीं पहुंच पाती, ये हमारी अक्ल में मुहाल नजर आता है तो इनकार कर देंगे? इस्लामी शरीयत ने हम और आपको ऐसे नहीं सिखाया। हां ये जरूर है कि आप उसकी तहकीक करें कि ये साबित है कि नहीं, लेकिन जो बात साबित हो जाए, साबित होने के बाद मेरी और आपकी अक्ल की बुनियाद पर हम इनकार करें, तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि हम समझदार नहीं। इसलिए कि इंसानी अक्ल ने यह तजर्बा अभी अभी किया है कि जिसे वो नामुमकिन समझती थी, मुहाल समझती थी, मुश्किल समझती थी, वो मुमकिन हो चुका है। तो ऐसा कुरान और सुन्नत के बयान करदा हकाइक में भी हो सकता है। मैं आपके सामने बताऊं, अगर कोई आदमी सूरतुल फील पढ़े और उसके सामने ये बात आए कि अबाबील के जरिए अल्लाह तबारक व तआला ने अस्हाबुल फील को हलाको बर्बाद कर दिया, हाथियों के लश्कर को तबाहो बर्बाद कर दिया, हो सकता है बहुत सारे लोग ये कहें हमारी अकल में तो ये बात आती नहीं है, कहां अबाबील मामूली से परिंदे, उनके हाथों के मामूली से कंकर, और कहां हाथियों का पूरा लश्कर, क्या अबाबील हाथियों का खातिमा कर सकती है? आपने देखा मामूली सा वायरस जिसे आंखों से देखा नहीं जा सकता, आंखों से देखा नहीं जा सकता। और जैसे मैंने इससे पहले भी एक सबक के दौरान तज़किरा किया था कि बाज मुहक्किकीन ने लिखा है कि वायरस की शुरुआत जब हुई चंद ग्राम से बढ़कर इसकी हैसियत नहीं थी, इस चंद ग्राम वायरस के जरिए जो आफत अल्लाह ताला ने मुसल्लत की, सारी दुनिया को इसने रोक लिया। अबाबील के जरिए हाथियों को, हाथी वालों को हलाक किया जाना जितना ताज्जुब खेज था, उससे कहीं ज्यादा ताज्जुब खेज तो यह है कि मामूली सा वायरस सारी दुनिया को रोक लेता है, सारी दुनिया के निजाम को ठप कर देता है। इंसानी अकल जिसे मुहाल समझती थी, तारीख इंसानी में एक तजर्बा हमने और आपने खुली आंखों से किया कि जो सोचा भी नहीं जा सकता था वो वाकिया बनकर हमारे सामने। इसीलिए अकल परस्तों को भी यह सबक मिलता है, इस पैंडेमिक की सूरत हाल ने यह सबक दिया है कि अकल परस्ती
अक्ल परस्ती, अक्ल को अक्लो होश अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई बहुत बड़ी नेमत है, इनका इस्तेमाल होना चाहिए, भरपूर होना चाहिए, लेकिन आदमी को अक्ल परस्त नहीं होना चाहिए, अक्ल का पुजारी नहीं होना चाहिए, अपनी अक्ल का गुलाम नहीं होना चाहिए। इंसान को चाहिए कि कुरान और सुन्नत या सच्चाइयां हकायक जो बयान हुई हैं उन पर ईमान रखने वाला पहले बढ़े, उनको समझने में अपनी अक्ल का इस्तेमाल करे। अक्सर ऐसा होता है कि एक मरहले में अक्ल जिसको मुहाल और नामुमकिन समझती है, हालात बदलते हैं, वाकियात बदलते हैं, और फिर वही अक्ल उसे सुझाती है, बताती है कि अकलन मुमकिन है। आज से पहले अगर कहा जाता कि भाई सारी दुनिया अचानक एक लम्हे में थम जाएगी, शायद कोई इंसान मानने के लिए तैयार ना होता, लेकिन आज अगर के बाद कहा जाए भाई ऐसा हो सकता है कि दुनिया अचानक थम जाए, लोग कहते हैं वो तो हम तो देख ही चुके हैं, इसमें ताज्जुब की कौन सी बात है। यही फर्क है हमारी और आपकी अक्ल के इदराक, हमारे और आपके अक्ल के समझने का, कि जो सच्चाइयां कुरान और सुन्नत में आई हैं उनको सच्चाई के तौर पर माने, चाहे वक्ती तौर पर हमारी अक्ल उनकी हकीकत को समझने से कासिर नजर आती हो। अक्ल परस्तों को एक और सबक इस पैंडेमिक की सूरत हाल ने दिया। हाजिर ने गिरामी, यह 34वां सबक था कोरोना का, और दूसरा सबक था आज की हमारी मजलिस का, जो हमने आपके सामने रखा, जो हम और आपको अपनी जिंदगी और अपनी अगली जिंदगी के सुबह शाम माहो साल के लिए एक रहनुमा की हैसियत से हमारे साथ चलने वाले हैं। 35वां सबक, ये आज की मजलिस का तीसरा सबक कोरोना ने जो हम और आपको सिखाया है वो ये कि इस सूरत हाल ने बहुत सारे दुश्मनाने इस्लाम के बेजा एतराज का पर्दा चाक कर दिया। इस्लाम और इस्लाम की तालीमात, ये बात आप हमेशा याद रखें, इस्लाम की हर तालीम चाहे किसी काम को करने से मुताल्लिक हो या किसी काम से रुकने से मुताल्लिक हो, इस्लाम की हर तालीम खालिस खैर ही खैर पर मबनी होगी, या अगर उसमें किसी को कुछ शर नजर भी आता है तो उस शर के मुकाबले में उस तालीम का खैर ज्यादा होगा। शर जितना इंसान को नजर आ रहा है, अगर मान ले वाकई वो शर है, तब भी उसमें खैर का पहलू इतना ज्यादा होगा कि शर पर गालिब होगा, तभी इस्लाम ने वो तालीम हम और आपको दी होगी। इसीलिए इस्लामी तालीमात पर बेजा एतराजात करने के बजाय आदमी को हमेशा इस्लामी तालीमात के अंदर खैर के पहलुओं को तलाश करना चाहिए, और अगर ये तलाश करने पर आए तो इस्लामी तालीमात उनकी मुकम्मल और सही रहनुमाई करने के लिए काफी शाफी हैं। मैं बताना चाहता हूं कि इस पैंडमिक की सूरत हाल ने इस्लाम और मुसलमानों से मुताल्लिक या इस्लामी शरीयत की एक तालीम से मुताल्लिक बेजा एतराजात की कली खोल दी, उनकी पोल खोल दी, उनके गुब्बारे से हवा निकाल दी। आप जानते हैं लड़कियों का अपने चेहरे का पर्दा करना या निकाब पहनना, लोग इस पर बड़े एतराजात करते थे। इस्लामी शरीयत की तालीमात और हिदायत में से औरत के लिए निकाब की हिदायत भी है, औरत निकाब पहना करेगी। लोग बड़ी तालीमात, लोग बड़ी शिद्दत से मुखालफत करते थे, बिलखसूस दुश्मनान इस्लाम। फ्रांस का नाम तो आप बहुत ज्यादा ही सुनते हैं इस मामले में, लेकिन वहीं तक नहीं, दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में आपने देखा कि लोग निकाब पर बड़े एतराजात करते थे, कहते थे इसकी वजह से चोरी के मामलात को फरोग मिलेगा, इसकी वजह से मुजरिमों को छुपने का मौका मिल जाएगा, इसकी वजह से जुर्म की शरह बढ़ती चली जाएगी, वगैरह वगैरह। निकाब को बुनियाद बनाकर, निकाब को गलत साबित करने के लिए लोगों ने क्या कुछ नहीं किया। इस पैंडेमिक ने, इस बीमारी ने, इस वबा ने वो मंजर भी दुनिया को दिखाया कि कहां चंद औरतों का पर्दा करना और कहां अब दुनिया के हर शख्स का अपना मुंह छुपाकर फिरना। मास्क लगाना सारी दुनिया के अंदर लाजिमी करार दे दिया गया, और अभी तक बाज इलाकों में पूरी सख्ती बरती जा रही है, इतनी शिद्दत इतनी ताकीद के साथ लोगों को मुंह छुपाकर फिरने की तालीम देने वाले जरा जवाब दें, क्या जुर्म की शरह अब नहीं बढ़ रही है? क्या मुजरिमीन अब इन नकाबों की आड़ में जुर्म नहीं करेंगे? क्या इन नकाबों की वजह से मुजरिमों को जुर्म करने में आसानी नहीं मयसर आएगी?
तुमने इंसानी सेहत की हिफाजत की खातिर इस निकाब को या यूं कहिए मास्क को लाजिमी करार दिया। इस्लामी शरीयत ने इज्जत और आबरू की हिफाजत और इंसानी नस्ल की हिफाजत की खातिर इस निकाब को औरत के लिए लाजिम करार दिया। तुम्हारी आंखों ने एक मसलहत देखी तो ये निकाब ये मास्क तुम्हारी नजर में आयन कानून बन गया। और इस्लामी शरीयत ने जो मसलहत मलहूज रखी वो बताई भी समझाई भी, फिर भी तुम समझने के लिए तैयार नहीं हो। ये दोहरा मेयार क्यों है, ये दो रुखापन क्यों है, ये आधी बात समझकर आधी बात ना समझने वाला तर्ज अमल क्यों है? दुनिया वालों, इस सूरत हाल ने इस बात को समझाया है कि इस्लामी तालीमात पर उठने वाले तुम्हारे बहुत सारे एतराजात ऐसे ही बूदे हैं, ऐसे ही कमजोर हैं। वरना यह बात याद रखो, तुम मानो कि ना मानो, यह सच्चाई है कि इस्लाम की हर तालीम में खैर ही खैर है। और अगर किसी इंसान को किसी पहलू से कोई शर उसे नजर आता है, कोई नुकसान उसमें नजर आता है, कोई शर का पहलू नजर आता है, तब भी वो अगर बगौर जायजा ले खैर का जो पहलू उसके अंदर अल्लाह ताला ने रखा है वो उस शर से कहीं ज्यादा बड़ा होगा, उस शर पर वो भारी होगा, उस शर के मुकाबले में ज्यादा अहम होगा। तभी अल्लाह तबारक व तआला ने इसको शरीयत इस्लामिया की तालीमात में जगा दी, उसको शरीयत इस्लामिया का हुक्म बनाया है। गोया पैंडमिक की सूरत हाल ने और उसके बाद लॉकडाउन से मुतालिक हिदायत दी गई हिदायत ने हमारे और आपके सामने इस हकीकत को वाजह किया, इस सूरत हाल को वाजह किया कि इस्लाम और मुसलमानों पर होने वाले बहुत सारे एतराजात लोगों को बहुत सुहाने लगते हैं, बहुत वजनदार नजर आते हैं, लेकिन जिंदगी की ऐसी सच्चाइयों से जब सामना होता है उनकी कलई खुलती है, उन गुब्बारों से हवा निकलती है और लोगों को समझने में समझने का मौका मिलता है कि तस्वीर का रुख वही नहीं जो तुम देख रहे हो या दुनिया को दिखा रहे हो, एक रुख वो भी है जिससे तुम आंखें चुरा रहे हो और दुनिया वालों की नजरों से छुपाने की कोशिश कर रहे हो। इस्लाम सलामती है, इस्लाम खैर ही खैर है और इस्लाम की हर तालीम में पूरी इंसानियत की फलाह और बहबूद है। इस हकीकत को पैंडमिक की सूरत हाल ने हमारे और आपके सामने वाजह किया है। कोरोना के असबाक में से 36वां सबक और आज के हमारे दर्स में चौथा सबक जो आपके सामने मुझे जिक्र करना है वो एक बड़ा ही अहम मसला है और ये मसला मुस्लिम समाज से मुताल्लिक है, मुसलमानों से मुताल्लिक है और समाज के हर मुस्लिम मर्द और औरत को इस मसले से मुताल्लिक अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करना चाहिए। वो ये कि इस पैंडेमिक के नतीजे में बेरोजगारी की जो सूरत हाल आई, तिजारतें जिस तरह मांद पड़ गईं, बाजार बंद हो गए, कारोबार ठप पड़ गया, कंपनियां बंद हो गईं, कारखाने रुक गए और लोग रोजी रोटी के लिए परेशान रहे, ये सारी सूरत हाल आपके सामने है। लेकिन इस सूरत हाल में एक बड़ा अहम मसला उभर कर सामने आया, वो है दीनी मदारिस के असातिदा की तनख्वाह, मसाजिद के अइम्मा की तनख्वाह और ऐसे ही बाज वो स्कूल जो खैराती हैं यानी अतियात वगैरह पे चलाए जाते हैं, इस किस्म के बाज स्कूलों के असातिदा की तनख्वाह हैं। ये बात इससे पहले भी एक मुस्तकिल दर्स में मैं बड़ी तफसील के साथ रख चुका हूं कि इन मदारिस के असातिदा, इन मसाजिद के अइम्मा और ऐसे स्कूलों और दीगर इदारे जो खिदमत खल्क समाज की खिदमत में लगे हुए, इनमें काम करने वाले कारकुनान की तनख्वाहों की जिम्मेदारी बराह रास उस उन इदारों के जिम्मेदारों पर आती है और बिलवास्ता तौर पर समाज के सारे मुसलमानों पर इनकी जिम्मेदारी आती है। इस मसले के लिए तफसील के साथ लगभग एक घंटे का मैंने आपके सामने इससे पहले खिताब किया है, लेकिन आज मैं आपके सामने उस मसले को फिर से उठाकर एक बड़ी अहम बात आपके सामने रखना चाहता हूं। और वो बात यह है कि देखिए, इसका सबसे बड़ा मसला जो हम और आपको इस पैंडेमिक ने समझाया वो ये कि मदारिस को, मसाजिद को और साथ में इस किस्म के सारे इदारे जो खिदमत करते हैं समाज की, स्कूल हों, कॉलेजेस हों, अस्पताल हो या जो भी हो, इन सब को चाहिए कि वो खुद कफील हो। इन मदारिस को खुद कफील बनाने की कोशिश कीजिए,
इन मसाजिद को खुद कफील बनाने की कोशिश कीजिए। यह क्या माजरा है कि 2 से 4 महीने के लिए लॉकडाउन की सूरत हाल पैदा हुई, यहां के असातिदा भूखे मरने लगे। मैं आपको इस लफ्ज के लिए बगैर किसी माजरत के कहूं, भूख के मरने लगे। ऐसे ऐसे वाकियात, ऐसे ऐसे शवाहिद स्कूलों से मुताल्लिक, मदरसों से मुताल्लिक, बाज मस्जिदों से मुताल्लिक हत्ता के सुनने में आई कि हैरानी होती है कि ये किस कदर ज्यादा कमजोर माली निजाम अपने पास रखते हैं। माली एतबार से इनका दारोमदार कितनी कमजोर बुनियादों पर है, यह हम और आपको समझना चाहिए। हाजिर ने गिरामी, मैं जो बात इस मुनासबत से 36वें सबक के तौर पर आपके सामने चौथे सबक के तौर पर जिक्र करना चाहता हूं वो ये कि इन मदारिस स्कूल और मसाजिद को खुद कफील करने के लिए इनके लिए औकाफ का इंतजाम करें, यानी इन इदारों के नाम पे अपनी जायदादें वक्फ करने की आदत डालें। इस्लामी शरीयत की नजर में वक्फ की तालीमात बड़ी ही अहम है। सदक़े जारिया की जो शक्लें हैं उनमें अहम तरीन शक्ल वक्फ है। मिसाल के तौर पर कोई भी साहेब हैसियत जमींदार आदमी या कारोबारी आदमी ये कह दे मैं अपनी इतनी जमीन फलां इदारे के नाम पे वक्फ कर देता हूं कि यहां से जो आमदनी होगी इस आमदनी से इस इदारे के अखराजात पाबंदी से चलते रहेंगे, मैं अपनी दुकान की फलां दुकान की आमदनी वक्फ कर देता हूं वगैरह। वक्फ और उसके अहकाम और मसाइल जरा तफसील तलब हैं, लेकिन मैं सारी बातें रखने के बजाय बुनियादी तौर पर एक बात बताना चाहता हूं कि आजाद हिंदुस्तान के अंदर 1947 के बाद से यह वक्फ करने का जो रुझान है वह इस मुल्क के अंदर बहुत घट गया है। बाज अहले खैर अभी भी करते हैं लेकिन आम लोगों को पता नहीं है या उनको उनकी तवज्जो इस तरफ नहीं। मदारिस के लिए औकाफ का इंतजाम कीजिए, मसाजिद के लिए औकाफ का इंतजाम कीजिए। इस तरह के 70 से 80% इनके अखराजात इनके अपने जराए से पूरे हो जाएं, इनके अपने जराए से पूरे हो जाएं, रहे 10-20% अखराजात या तरक्की के मजीद आगे बढ़ने वाले काम उनके लिए लोगों के सामने अपील की जा सकती है। अगर अल्लाह ना करे लोगों की तरफ से इमदाद ना मिले, ताउन ना मिले, चंदा ना भी मिले, तो कम से कम 70-80% ये अपने मामलात में खुद कफील हों। हमने ये देखा इस मुल्क के अंदर बाज इदारे ऐसे थे जिनके पास औकाफ का एक निजाम था तो उन इदारों ने अपने असातिदा को परेशान होने नहीं दिया, बाकायदा उनकी तनख्वाहें वगैरह जारी रखी। हालांकि आमदनी वहां से भी कम थी लेकिन फिर भी दीगर इदारों के मुकाबले में इन इदारों की हालत मुस्तहकम थी, मजबूत थी। हम आपको दावत दे रहे हैं इन इदारों के लिए औकाफ अपनी जायदादें वक्फ करने की आदत डालें। और खास तौर पर मैं ये कहना चाहूंगा मुल्क के हालात के एतबार से इस बात का कवि अंदेशा और इम्कान है कि अल्लाह ना करे आइंदा इन मदारिस के जराए आमदनी पर रोक लगाई जाएगी, इन मसाजिद के जराए आमदनी के सिलसिले में लोगों के सामने मुश्किलात पैदा की जाएंगी। बुरा चाहने वाला बुरा चाहता है, उसके लिए निजाम सिस्टम कानून जो बदलना चाहे बदलने की तैयारी कर रहा है बदल रहा है। ऐसे हालात में एक मजबूत वक्फ हर एक इदारे के साथ अगर जुड़ा रहे ये इदारे मुस्तहकम रहेंगे। मैं ये बात दोहराना चाहूंगा कि अल्लाह ताला के फजलो करम के बाद इस मुल्क के अंदर लोगों के दीनों ईमान की हिफाजत के लिए और दुनिया वालों तक इस मुल्क की आवाम तक दीन का सच्चा पैगाम पहुंचाने के लिए, अपने रब को भूली हुई इस इंसानियत को उसके रब से जोड़ने मुतारफ करवाने के लिए इन मदारिस का बाया जाना अजहद जरूरी है। ये अल्लाह ताला की दी हुई बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ा जरिया है, इनकी हिफाजत की फिक्र करना हमारी और आपकी जिम्मेदारी बनती है और इनके तहफ्फुज़ के लिए औकाफ की अहमियत को हम और आपको समझना चाहिए। वक्फ करें अपनी जायदादें वक्फ करें और बहुत बड़ी जायदाद की जरूरत नहीं, अल्लाह का दिया हुआ आपके पास एक बड़ा हिस्सा है उसमें से 10% हिस्सा या थोड़ा हिस्सा या कोई भी हिस्सा, आम तौर पर वफात से पहले गुरबा मसाकीन में सदका तो खैरात की आप वसीयत करते हैं, बहुत अच्छी बात है कीजिए, आपके माल में गुरबा का भी हक होना चाहिए, मुस्तहिकीन का भी होना चाहिए, लेकिन जिंदगी में और जिंदगी दुनिया से जाते हुए अगर अल्लाह ने वसअत दी है तो कुछ हिस्सा ऐसे इदारों के लिए, अपनी अपनी बस्ती की मस्जिद, अपने शहर का मदरसा, अपने मुल्क का इदारा, यह आप जिस इदारे को अहम समझते हैं कि वहां से बहुत खैर का काम हो रहा है उन
खरीदारों के लिए वक्फ कीजिए। और वक्फ का मतलब ये नहीं कि औकाफ के अंदर ले जाके दर्ज करवाइए, उसका मतलब ये कि इनके लिए जरिए आमदनी फराहम करके जाइए। इसकी फिक्र हम और आपको करनी चाहिए। गोया 36वां सबक ये कि इस पैंडमिक की सूरत हाल ने मदारिस मसाजिद खैराती इदारों के लिए औकाफ की अहमियत को हमारे सामने उजागर किया है। हमारी नजरों के सामने इन इदारों को खुद कफील बनाने की अहमियत को उजागर किया है। अगर अब भी हम ना संभलें, अगर अब भी हम ना सोचें, अगर अब भी ना संभाल पाएं, तो फिर हमारी और आपकी नादानी बहुत महंगी पड़ सकती है। इसका बहुत ज्यादा नुकसान हम और आपको झेलना पड़ सकता है। इसलिए ये जो सबक हम और आपको मिला है, इस सूरत हाल से हम और आपको सबक लेने की कोशिश करनी चाहिए। हाजिन गिरामी, ये 36वां सबक और आज के हमारी मुलाकात का चौथा सबक था जो कोरोना ने हम और आपको सिखाया, आपके सामने जिक्र किया गया। 37वां सबक और आज की हमारी मुलाकात का पांचवां सबक यह है कि मदारिस इस्लामिया के सिस्टम में पाए जाने वाले एक झोल और एक कमजोरी को इस सूरत हाल ने बहुत अच्छे से उजागर किया है। मैं ये बात बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं कि यह बात अवाम उन्नास में या लोगों तक आने या लाने का मकसद ही असल में यह है कि यह मदारिस और मुस्तहकम हो सके। न तो किसी इदारे के जिम्मेदार या जिम्मेदारों से मुताल्लिक किसी किस्म की बदगुमानी और न ही असातिज़ा और इन इदारों में काम करने वाले दीगर अमले की मजबूरियों का तज़किरा करके उनको ठेस पहुंचाना मकसद है, लेकिन इन मदारिस के अंदर मसाजिद के अंदर पाए जाने वाले झोल को इस चीज ने वाज़ेह किया है। वो क्या है? सुभान अल्लाह, हमने देखा कि कई ऐसे मदरसे थे जो वाकई मानों में तंगी का शिकार थे और कई ऐसे मदरसे थे जिनके पास पूरी तंगी नहीं थी, जुज़वी तंगी थी, और कई ऐसे मदारिस थे जिनके पास अल्लाह के फजलो करम से अल्लाह का दिया हुआ था या उनके पास असबाब मुहैया थे, लेकिन अपने असातिज़ा को तनख्वाहें देने के मामले में इन इदारों ने बड़ी अजीब सूरत हाल अपनाई, बड़ा अजीब तर्ज अमल अपनाया। कई इदारे ऐसे हैं जहां इदारे के असातिज़ा को लॉकडाउन के पहले माह दी गई या ना दी गई, उसके बाद से आज तक तनख्वाहें नहीं दी गई जब तक तालीम शुरू नहीं हुई। कई इदारे ऐसे हैं जहां बिला वजह, सबब हो तो बात अलग है, लेकिन बिला वजह भी ऐसे हुआ कि उनको तनख्वाहें आधी दी गई। और कई इदारे ऐसे हुए जिन लोगों ने अपने असातिज़ा से मुताल्लिक अपने तौर पर फैसले लिए और यह कहा इदारे ने जो तय किया है आपको मानना पड़ेगा, यह आप पर लाजिमी है। यह अगर किसी चीज को बताता है तो यह असातिज़ा और इदारे के दरमियान तकर्ररी के वक्त कोई माकूल मुआहदा, वाज़ह मुआहदे के ना होने को बतलाता है। दुनिया के अंदर आप जानते हैं कहीं भी आदमी अपॉइंट होता है तो तरफ़ैन बाकायदा एक मुआहदे पर दस्तखत करते हैं। उस मुआहदे की रूह से आमतौर पर बहुत सारे इदारे ऐसे किसी मुआहदे में होते नहीं। मुहतमिम साहब से बात हो गई, शेखुल जामिया से बात हो गई, प्रिंसिपल से बात हो गई और कल से वो काम शुरू कर दिए। ना कोई कागजी कार्रवाई, ना कोई अहदो इकरार, जिसमें मामले तरफ़ैन के दरमियान तय होने वाले जवाबित का कोई सिस्टम है ये भी नहीं है। और कई मर्तबा तो ऐसे होता है कि लोग तय करते हैं लेकिन उनकी पाबंदी अपने ऊपर जरूरी नहीं समझते। कई इदारों के पास ये सिस्टम है कि उस्ताज अगर इदारे में खिदमत छोड़ देना चाहता है 3 माह पहले उसे इत्तला देनी पड़ेगी कि मैं इदारा छोड़ने वाला हूं, और अगर इदारा किसी उस्ताज को बरतरफ करना चाहता है या तो 3 माह पहले बता दे या 3 माह की तनख्वाह देकर उनको बरतरफ करे। ये अहदो इकरार में है, लेकिन इस सब के बावजूद भी पैंडमिक की सूरत हाल में असातिज़ा से ज्यादा मजबूर किसी को नहीं देखा गया। बाज मसाजिद के आइम्मा से ज्यादा मजबूर किसी को नहीं देखा गया। बाज स्कूलों के टीचर्स से ज्यादा मजबूर किसी को नहीं देखा गया। बाज इदारे जो खिदमत खल्क के काम में लगे हुए हैं उनके कारकुनान से ज्यादा बेबस और बेसहारा नहीं देखा गया। हद तो उस वक्त हुई जब यह देखा गया कि बाज इदारों की तरफ से अपने स्टाफ के साथ मुआमला सही नहीं, खैराती कामों के अंदर बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया जा रहा है। यह पूरी सूरत हाल हमारे और आपके सामने इस बात को वाजे करती है कि जितने भी इस किस्म के इदारे कौम मिल्लत के इदारे, देखिए अगर हुकूमती इदारे हो तो हुकूमत दखल अंदाजी करती है और हुकूमती इदारे ना हो
तो फिर कौम मिल्लत की निगरानी में चलने वाले इदारों में एक मुआहदे का निजाम होना चाहिए, एक उसूल की पाबंदी होनी चाहिए, एक सिस्टम होना चाहिए। तकर्री के वक्त तकर्र नामा दिया जाना चाहिए जिसमें तफसीलात दर्ज हो, और अगर कहीं कोई नई सूरत हाल पैदा हो जो तकर्रर नामे में दर्ज नहीं, जैसे बहुत सारे इदारे वाले ये कहते हैं कि ये सूरत हाल हमारे अपने तकर्रर नामे में कहीं जिक्र नहीं की गई, तो ऐसी सूरत में साबिता क्या है? क्या इदारे वाले मनमान मनचाहा फैसला करेंगे, मनमाना फैसला करेंगे, या असातिदा अपनी तरफ से मनमानी बात करेंगे? नहीं, ऐसे नहीं हो सकता। ऐसी सूरत में गुफ्तो शुनीद के जरिए कोई दरमियानी रास्ता निकाला जाता है। यहां तरफैन में किसी को भी सिर्फ अपनी मसलहत देखने की गुंजाइश नहीं होती, इसलिए कि ये मारूफ होता है ये चीज समाज के लोगों के दरमियान भी और दुनिया के हर मैदान के अंदर भी, कि ऐसी कोई चीज आती है तो तरफैन अपने अपने दावे पे डटे रहेंगे तो मसाइल खटाई में पड़ते जाएंगे। उसके बजाय लोगों को समझदारी से गुफ्तगू शुनीद के जरिए, बाहम गुफ्तगू के जरिए मसाइल हल करने चाहिए। हाजीने गिरामी, मैं ये बात आज को आपके सामने रखना चाहता हूं कि पैंडेमिक की सूरत हाल ने हम और आपको याद दिलाया कि दीनी मदारिस हो, मसाजिद हो और दीगर इदारे हो, यतीम खाने हो या फिर खिदमत खल्क के दीगर इदारे हो, इन सब इदारों में जब किसी की तकर्रुरी अमल में आती है तो एक वाज़ह सिस्टम और निज़ाम होना चाहिए। मैं कहूं तो शायद आप ताज्जुब करें, कहीं कहीं ऐसी भी बातें सुनने में आई कि बाज़ इदारों में असातिदा की तकर्रुरी के वक्त ये बात ज़बानी तौर पर उनसे ली जाती है कि आप 24 घंटे यहीं काम करेंगे, हमारे इदारे में उस्ताद रहते हुए आप बाहर ट्यूशन भी नहीं पढ़ा सकते, बाहर किसी इदारे में काम भी नहीं कर सकते, आपको 24 घंटे इदारे के लिए वक्फ होना पड़ेगा। आपने उस बेचारे पे सारे दरवाजे बंद किए हुए थे, ठीक है, उसने माना, तस्लीम किया, तस्लीम करके वो आपके साथ जुड़ गया है। अब ऐसी हंगामी सूरत हाल पैदा होती है, उसके 24 घंटे आपने ले लिए थे, आप अगर इस मुश्किल सूरत हाल में उसके 24 घंटों के लिए गैर जिम्मेदार होने का ऐलान कर दे, हमें कुछ नहीं लेना देना तुम्हारे मसाइल से, ये दुनिया का कौन सा दीन सिखाता है, दुनिया का कौन सा कानून सिखाता है, दुनिया का कौन सा अखलाक सिखाता है, दुनिया की कौन सी इंसानियत सिखाती है? आप एक उस्ताद की तकर्रुरी में 24 घंटे का इकरार लें और मुश्किल वक्त में आप उसके 1 घंटे की भी तनख्वाह की जिम्मेदारी ना लेने की बात करें, ऐसे तो नहीं चल सकता। और मैं आपको ये बताना चाहूं तो ऐसी बेराह रवियां अगर चलती रही, अल्लाह ना करे, तो इन मदारिस में हुकूमत की दखल अंदाजियां बढ़ेंगी। ये वो खतरा है जिसको हमें महसूस करना चाहिए, हुकूमत की दखल अंदाजियां बढ़ेंगी और फिर वही होगा कि इन मदारिस के जरिए दीन के तहफ्फुज का जो दरवाजा मजबूत है वह दरवाजा भी कमजोर होता जाएगा, बंद होता जाएगा हुकूमत की दखल अंदाजी, तलबा की तलबा के मफाद के नाम पर, असातिदा के मफादात के तहफ्फुज के नाम पर होगी, लेकिन बिलवास्ता तौर पे जाके मदारिस के पैगाम पर रोक लगने तक की बात आएगी। इसलिए समझदारी का मुजाहरा करते हुए इन मुआहदों की पासदारी करने की या ऐसे मुआहदे लाजिमन अपने दरमियान तय करने की हम कोशिश करें जो इदारे अब तक नहीं कर सके, अब कम अज कम शुरुआत हो रही है तो जरूर करें, और ऐसे ही हम और आप एक कामयाब एडमिनिस्ट्रेशन दे सकते हैं, ये कामयाब इंतजामिया दे सकते हैं, और कामयाब इंतजामिया ही कामयाब इदारों की जमानत हुआ करती है। हम और आपको इस मामले की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। हाजिने गिरामी, 37वां सबक और आज की इस हमारी मुलाकात में यूं समझिए कि 5वां जो सबक था वो ये कि इस पैंडमिक की सूरत हाल ने बाज मदारी से इस्लामिया और बाज मसाजिद या बाज खैराती इदारों या कौम मिल्लत के इदारों के अंदर पाई जाने वाली बदनज़मी को उजागर किया है। इस बदनज़मी पर अगर काबू ना पाए, हक तलफी होगी, लोगों के हुकूक मारे जाएंगे, और दूसरी तरफ कहीं ना कहीं इन इदारों को अपना किरदार जो अदा करना चाहिए उसमें नाकामी हाथ लग सकती है, और अल्लाह ना करे बुरा चाहने वाले इन्हीं का जरिया बनाकर इन इदारों की धार को कुंद करने में कामयाब हो सकते हैं। इसलिए वक्त रहते हुए हम और आपको इस सूरत हाल को संभालने की कोशिश करनी चाहिए। हाजीने गिरामी, 38वां सबक और आज की हमारी मुलाकात का 6ठा सबक जो पैंडमिक की सूरत हाल ने हम और आपको सिखलाया, बड़ा अहम सबक है। वो सबक ये है कि आदमी को जितना भी आदमी कमाता है,
दुनिया में सबकी कमाई एक जैसी नहीं होती, लेकिन आदमी को खर्च करने में मियाना रवि इख्तियार करनी चाहिए। क्या मतलब है मियाना रवि? खर्च करने में मियाना रवि इख्तियार करनी चाहिए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आप चाहे जितना कमाते हो, कमाया हुआ सारा पैसा लुटा देना, खर्च कर देना, यह कहीं भी दानाई नहीं, कहीं भी अकलमंदी नहीं। इस्लामी शरीयत हम और आपको सिखलाती बतलाती है कि हम और आपको हमेशा मियाना रवि इख्तियार करनी चाहिए। अखराजात के मामले में भी आप कुछ खाएं, कुछ खर्च करें, और वहीं कुछ कुछ पस अंदाज करके रखें, अपने पास थोड़ा सा महफूज करके रखने की आदत डालें। महफूज करके रखने का मतलब जखीरा अंदोजी नहीं कि जमा कर कर के दौलत के गट्ठर रखें और उस माल पर खुश होते रहें, उसे अपना मर्ज बना लें। नहीं, ऐसा पैसा इतना कम से कम बचा कर रखें, गैर मुतवक्का सूरत हाल सामने आए तो आपके पास जमा शुदा वो पैसा आपके काम आ सके। मैं आपको बताना चाहूंगा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में ये सूरत हाल अपनाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहले पहल जो कमाई होती थी वो बहुत जरूरी का अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए काफी हो जाती थी। खैबर फतह हुआ, खैबर फतह होने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सालाना खजूर मिला करती थी, जो आपके अपने हिस्से से आपको मिला करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते? अपनी अजवाज मुतहरात के घर में साल भर की जरूरत के मुताबिक अंदाजा लगाकर कुछ खजूर भेज दिया करते थे, खजूर भेज दिया कर देते और बाकी खजूरें सदका कर दिया करते थे। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई और माल आता, गोश्त भी खाते, रोटी भी खाते, अच्छी गिजा भी खाते, और अगर वो मैसर ना होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल अस्वदैन पानी और खजूर पर गुजारा कर लिया करते थे। भाइयों, इस्लामी शरीयत का ये सबक हम और आपको जिंदगी भर के लिए याद रखना चाहिए, जो इस पैंडेमिक की सूरत हाल ने हम और आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया। हम अगर पैसा कमाकर खूब लुटाने की बात करें तो इस्लामी शरीयत कहती है कि खैर के कामों में खर्च भी करो, अपने नफ्स पर, अपने घर बार पे खर्च भी करो, लेकिन थोड़ा बहुत आप अपने लिए तैयार भी करके रखो। ऐसा होना चाहिए ना। आपने देखा पैंडेमिक की सूरत हाल में जो लोग कमाते खूब थे और रोजाना का रोजाना खर्च कर देते थे, अच्छे खासे कमाई करने वाले, और मैं ये कहूं तो आप ताज्जुब ना करें, हमारे इल्म में ऐसी भी मिसालें हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो समाज का मुतमविल तबका समझा जाता, अच्छा कमाने वाला, ऐसे लोगों को भी हमने इस लॉकडाउन के अंदर लोगों के सदकात वगैरह लेकर, उनका ताउन लेकर खाने पे मजबूर होते हुए देखा है। ठीक है, उनकी मजबूरी में उनके लिए वो हलाल था, बात ये नहीं हो रही है, लेकिन बात ये हो रही है कि जिनकी कमाई इतनी है कि वो एक खुशहाल जिंदगी जीते हुए कुछ पसंदाज करके चल सकते हैं, ताकि इस मुश्किल वक्त में उनका वक्त कटता, उस पैसे से उनका सहारा होता, ये उन्होंने नहीं किया, तो एक वक्त में मुतमवल समझे जाने वाले दूसरी हालत में लोगों के सामने मजबूर होते नजर आए। भाइयों, इस सूरत हाल ने हमारे और आपके सामने इस सबक को याद दिलाया, यह सबक हम और आपको सिखलाया है कि याद रखो हमेशा एक बात कि खर्च में मियाना रवि इख्तियार करो। और पुराने जमाने में लोग एक बात कहा करते थे कि आदमी को कमाने के बाद खाना चाहिए, खिलाना चाहिए, लेकिन इतना बचा के रखना चाहिए कि कल अगर अचानक वो बीमार हो जाए, कल कोई आफत आ जाए, कल घर वालों पर कोई मुसीबत आ जाए तो वक्त जरूरत उनके कुछ काम आ जाए। इस पैंडेमिक में जिन लोगों ने थोड़ा बहुत पैसा वगैरह बचा के रखा हुआ था, उन लोगों के पास कमाई नहीं रही, आमदनी नहीं रही, तो कम से कम उन लोगों ने इज्जत की रोटी खाई, उन्होंने अपने आप को लोगों के सामने मजबूर होने से बचा लिया अल्लाह के फजलो करम से। और ये वो मुमकिन हुआ इसी हिकमत अमली की वजह से, जिसे हमने कहा खर्च करने में मियाना रवि इख्तियार की जाए। हाजिन गिरामी, ये 38वां सबक है, और आज की हमारी मुलाकात में यूं समझिए कि छठा सबक है जो आपके सामने मैंने जिक्र किया, कोरोना ने जो हम और आपको सिखलाया है। 39वां सबक या आज की मुलाकात का 7वां सबक जो है वो ये कि इस पैंडेमिक की सूरत हाल ने हमारे और आपके सामने नए इम्कानात रखे, नए दरवाजे हमारे सामने खोले। आपको पता है
लोग कैद हो गए थे, तालीम का सिलसिला रुका हुआ था, दावत तबलीग के कामों का सिलसिला रुका हुआ था, लोगों का आपस में मेल जोल रुका हुआ था, मुख्तलिफ जराए रुके हुए थे, लेकिन इस सूरत हाल ने तालीम के मैदान में, तबलीग और इस्लाह के मैदान में, नशर व इशाअत के मैदान में नए इम्कान पैदा किए। जूम जैसे या गूगल मीट जैसे या ऐसे ही दीगर बहुत सारे वसाइल जो इस दुनिया के अंदर बहुत ही प्रोफेशनल किस्म के कुछ मखसूस लोग इस्तेमाल करते थे, आज लगभग जिन लोगों के पास भी स्मार्टफोन है लगभग सबके पास एक मुतारफ चीज हो गई है। गोया यूं समझिए, शर के अंदर से खैर का पहलू यह भी निकल कर आया कि हमारे सामने नए नए इम्कानात खुले हैं। अब इन नए इम्कानात का भरपूर इस्तेमाल हमको आना चाहिए, सही इस्तेमाल हमें आना चाहिए। पहले हम बहुत सारे लोग ये समझते थे दीनी प्रोग्राम करने के लिए बहुत सारा पैसा खर्च करने की जरूरत है, मामूली दर्स का एहतमाम करने के लिए भी बहुत कुछ करने की जरूरत है। आप जानते हैं इन सारी हकीकतों को, तालीम के सिलसिले में भी बहुत सारे लोगों के पास वसाइल और असबाब की कमी की शिकायत हुआ करती थी। यकीनन ये ऑनलाइन सिस्टम उस कदर मुअस्सिर नहीं है जिस कदर ज्यादा ऑफलाइन था या ऑफलाइन है, लेकिन उसके बदील या उसके अल्टरनेट के तौर पर नहीं, लेकिन अपनी जगह पे जिस हद तक उनसे फायदा उठाया जा सकता है, नए इम्कानात, नए वसाइल और नए नए रास्ते जो हमें सुझाई दिए इस लॉकडाउन के अंदर, आइंदा की जिंदगी में हमें इनका भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए। टेक्नोलॉजी या तरक्की या असबाब या वसाइल ये मुश्किल हालात में हमारे हाथ लगे तो ये एक जरूरत बनकर आए। आज के बाद हालात नॉर्मल हो जाएंगे तो हम पुराने तर्ज पर पढ़ेंगे, पुराने तर्ज पे काम करेंगे, पुराने असबाब को इख्तियार करेंगे, वो सब सही है। लेकिन ऐसा ना हो कि इन नए इम्कानात ने, नए वसाइल ने, इन नए असबाब ने जो नए इम्कानात हमारे सामने पैदा किए उनको हम नजरअंदाज करें। गोया यूं समझिए कि हमारे और आपके सामने ये 39वां सबक है, ये आज की मुलाकात का 7वां सबक है कि इस पैंडेमिक की सूरत हाल ने नए वसाइल, नए असबाब मुहैया किए जिनकी वजह से नए इम्कानात हमारे सामने रोशन हुए हैं। हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि इसको भी नेमत समझकर इन नए इम्कानात और नए वसाइल का भरपूर तरीके से हम और आप इस्तेमाल करें और करके खुद को और दुनिया को फायदा पहुंचाने की कोशिश करें। खास तौर पर कुरान की तालीम का मसला, कुरान सीखने सिखाने का मसला, अच्छे मुदर्रिसीन मयसर ना होने की वजह से बहुत सारे घरों में ख्वाहिश के बावजूद बच्चों को सही से पढ़ाया नहीं जाता था। इस नई सूरत हाल ने इस मामले को आसान बनाया है। कितने उलमा हैं, कितने हफाज हैं जो अपने घर बैठे, अगर वो अच्छे हाफिज हैं और इन वसाइल का इस्तेमाल जानते हैं, आपके बच्चों को अच्छी तालीम दे सकते हैं, उनको तालीम के जरिए अजर भी मिलेगा और अल्लाह चाहे तो उनको अल्लाह ताला की तरफ से असबाब माश भी मयसर आएंगे और आपके बच्चों को अच्छी तालीम मयसर आएगी। नए इम्कानात से कैसे फायदा उठाया जा सकता है इस पर खुद गौर व फिक्र होना चाहिए, इनका जायजा लेकर भरपूर तरीके से इनका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। यूं समझिए 39वां सबक ये कि इस पैंडमिक की सूरत हाल ने नए वसाइल, नए असबाब मुहैया किए हैं जिन्होंने नए इम्कानात रोशन किए हैं, इनका इस्तेमाल करना ये हमारी और आपकी समझदारी होगी। और 40वां सबक पैंडमिक की सूरत हाल या कोरोना के असबाक में से कोरोना का आखिरी और 40वां सबक जो मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूं और आज की मुलाकात का भी वो आखिरी सबक होगा, वो ये कि इस पैंडमिक की सूरत हाल में उलमाए किराम की एक बहुत बड़ी तादाद हमसे जुदा हो गई। मौतुल आलिमी मौतुल आलम कहा जाता है, एक आलिम की मौत एक आलम की मौत होती है। इल्म से लोगों के दिलों को जिंदगी मिलती है, इल्म से ईमान को जिंदगी नसीब होती है, इल्म के जरिए अल्लाह तबारक व तआला दिलों को जिंदा रखता है, जहालत के पर्दों का खातिमा करता है। आप और मैं ये बात याद रखें, उलमा अल्लाह ताला की नेमत है, उम्मत पर अल्लाह ताला का एहसान है। नए जमाने में नए वसाइल के आने के बाद लिबरल तबके के तबसरे, लिबरल तबके की कमेंट्स ने हमारे समाज में रिवाज पकड़ लिया, जिसके नतीजे में लतीफों की शक्ल में मुख्तलिफ अंदाज में
लोगों ने उलमा को मौजूए निशा मौजूए बहस बनाया हुआ है, अपने निशाने पे लिया हुआ है और उलमा से मुतालिक खट्टे मीठे तबसरे करके अपनी मजलिसों को आबाद रखते हैं। आज मैं आपको दावत देना चाहता हूं, इन लतीफों से बाहर निकलें, इन मिजाह निगारों के तबसरों से बाहर निकलें, इन लिबरल लोगों के कमेंट्स से बाहर निकलें, कुरान और सुन्नत की तालीमात की रोशनी में देखें कि उलमा उम्मत के लिए कितनी बड़ी नेमत है। याद रखें, नेमतों का उठा लिया जाना, नेमतों का इस तरह छीन लिया जाना कहीं ना कहीं बहुत बड़ी खतरे की घंटी है। उलमा की इतनी बड़ी तादाद का इस तरह अचानक रुख्सत हो जाना हमारे और आपके सामने एक बड़ा अहम पैगाम देता है, वो ये कि उलमा के नाम पर मिलने वाली इस नेमत के कदर शनास बनो। दुनिया वालों को अपनी अक्ल खिरद पर हावी होने ना दो। लोग अपने तबसरों अपने चुटकुलों में उलमा को और उलमा की बातों को उड़ाना चाहते हैं, आप उन चुटकुलों में उड़ने वाले ना बनो। अपने आप को कुरान और सुन्नत की तालीमात की रोशनी में, अंधी तकलीद की बात नहीं, उलमा के नाम पे अंधे बनने की बात नहीं, लेकिन कुरान और सुन्नत की तालीमात की रोशनी में इल्म और अहले इल्म को जो अल्लाह ताला ने मुकाम दिया है उसको पहचानो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात बयान फरमाई है कि अल्लाह ताला कियामत के करीब इल्म उठा लेगा। इल्म का उठ जाना ये कियामत के करीब होने की निशानी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये भी बयान फरमाया, इल्म का उठा लिया जाना दरअसल उलमा का उठा लिया जाना, उलमा उठा लिए जाए तो गोया इल्म उठा लिया जाएगा। अब हमारे दरमियान से उलमा का इतनी कसीर तादाद में उठना, और खास तौर पर आप नोट करके देखें इन अय्याम में जो उलमा साल डेढ़ साल में जो उलमा उठे हैं ये कौन उलमा हैं? ये रासिखीन फिल इल्म के दर्जे में रहने वाले उलमा हैं। ये वो उलमा हैं जो अपने मैदान में अथॉरिटी थे, अपने मैदान में बुनियाद समझे जाते थे, गहरा और बुनियादी इल्म रखने वाले उलमा थे। ऐसे उलमा जब इस दुनिया से रुखसत हो रहे हैं तो हम और आपको अपने नफ्स का मुहासबा करने की जरूरत है। जो चले गए उनके हक में दुआएं मगफिरत करें, और जो अहले इल्म अल्लाह ने आपको दिए हैं, और इब्तिदा कीजिए अपनी मस्जिद के इमाम से, अपनी मोहल्ले की मस्जिद में बैठे हाफिज कुरान से, वहां के उलमा से, उनका एहतराम, उनके शाया निशान, उनकी अपनी शख्सियत कुछ नहीं होगी, लेकिन जो इल्म अल्लाह ने उनके पास रखा है उस इल्म की कदर करें, उसका एहतराम करें, और उनके एहतराम के साथ साथ उनका मजाक उड़ाना, उनका ठट्टा करना, उन पे कमेंट पास करना, उनके तई उल्टी सीधी बातें करना, लिबरल अंदाज में, तमस्खुराना अंदाज में उनके बारे में गुफ्तगु करना, इन तमाम खराबियों से पीछा छुड़ाएं। उलमा की वफात बहुत बड़ा सानिहा, उम्मत का बहुत बड़ा नुकसान है। पैंडमिक की सूरत हाल ने इतने कसीर तादाद में उलमा के उठा लिए जाने को हमारे सामने एक वईद, एक तंबीह के तौर पर गोया वाजे किया है। जरूरत क्या है? उलमा को पहचानो, हक परस उलमा को पहचानो, और उन उलमा से अपने आप को जोड़े रखकर अपनी दुनिया के अंदर अपने दीनी मामलात को सुधारने और अपनी आखिरत को सुधारने की फिक्र करो। एक अकलमंद मोमिन अपने तबसरों और अपने कमेंट और अपने जुमलों से ज्यादा अपने दीनों ईमान की फिक्र में जीने वाला हुआ करता है। यह 40वां दर्स था, यह 40वां सबक था कि उलमा की वफात एक तंबीह हो सकती है। अल्लाह जाने अल्लाह ताला की हिकमतें क्या हैं, लेकिन यह एक तंबीह हो सकती है। उलमा का उठा लिया जाना, इल्म का उठा लिया जाना है, कियामत के करीब अल्लाह ताला ऐसे ही करने वाला है। ऐसी सूरत में कसरत से उलमा की वफात खुद एक बहुत बड़ी तंबीह है। इसे तंबीह समझकर उलमा को पहचानो, उलमा के हुकूक को पहचानो, और उलमा के तहीं अपना जो सुलूक है इनफिरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर, उलमा के तहीं जो हमारा सुलूक है उसका एहतिसाब, उसका जायजा लेकर उसको सुधारने सवारने की कोशिश करो। हाजिर ने गिरामी, ये 40 सबक है। मैंने जब यह सिलसिला शुरू किया था तो मैंने आपके सामने यह बात रखी थी कि जहां तक इबरत हासिल करने की बात है, हर आदमी अपने अपने तखस्सुस और मैदान के एतबार से दसियों नहीं, बीसियों नहीं, सैकड़ों सबक मुस्तबत कर सकता है। मैंने पहले भी कहा था कि आप सिर्फ माशी एतबार से देखना चाहें, बीसियों सबक इस पैंडमिक ने हमें सिखाए। हम अगर अल्लाह पर ईमान के हवाले से, तवक्कुल के हवाले से देखना चाहें, सिर्फ तवक्कुल के हवाले से दसियों सबक इस पैंडमिक ने हम और आपको सिखाए, याद दिलाए। हम अगर मुआशरती सतह पर देखना चाहें या फिर इक्तिसादी माली एतबार से देखना चाहे, तिजारत और कारोबार के एतबार से दे, हर एतबार से 25 सबक हमारे सामने इस पैंडमिक की सूरत हाल ने रखे।
मैंने इन सारे मसाइल को इकट्ठा करके सिर्फ 40 सबक आपके सामने मुंतखब किए। हकीकत यह है कि इन 40 की भी अगर तफसील की जाए तो मजीद और बहुत सारे निकल सकते हैं, और इन 40 से हटकर भी बहुत सारे असबाक हो सकते हैं। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने महसूस किया होगा कि खुद हमारी अपनी गुफ्तगू के अंदर दौरान गुफ्तगू एक सबक बताते बताते कई जुज़ियात मैंने भी जिक्र कर दिए, और उस दौरान बहुत सारी बातें आपके दिमाग में भी आई होंगी। मकसद क्या है? मकसद यही है कि फातबिरू या उलिल अबसार, ऐ आंखें रखने वालों इबरत हासिल करो। ये हालात आते जाते हैं, लेकिन अकलमंद वो होते हैं जो सबक हासिल करते हैं। माजी की महरूमियां, मुश्किलात, मसाइब, ये मसाइब हैं लेकिन आइंदा के लिए तजर्बा और सबक हैं। यही हकीकत याद दिलानी थी। मैं अपनी गुफ्तगू को यही खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, बुजुर्गों को, नौजवानों को, खवातीन को, सबको इन असबाक को याद रखने और इसी जैसे मिलते जुलते दीगर जो भी सबक हमने अपनी जिंदगी के लिए सीखे हैं, किताब व सुन्नत की तालीमात की रोशनी में जो भी हिदायत हमको मिली हैं, हम और आप इनकी रोशनी में अपनी दुनिया को सुधारें, अपनी अगली जिंदगी को संवारें और अपने आखिरत को आबाद करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इस मुसीबत में जितने लोग महरूम हुए, किसी भी तरीके से महरूमियों का शिकार हुए, अल्लाह ताला उनको फिर से आबाद कर दे, और जो लोग इंतकाल कर गए अल्लाह ताला उनको मरहूम यानी अपने रहमो करम का मुस्तहिक बना दे, और अल्लाह तबारक व ताला जितने भी मसाइल इसकी वजह से समाज और मुआशरे में पैदा हुए उन मसाइल के हल का गैब से इंतजाम फरमा दे, और इन असबाक को सीख कर अपनी जिंदगी को सवारने की तौफीक से हम सबको मालामाल कर दे। आमीन व आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।